वेकोली सी जी एम कार्यालयासमोर सेवानिवृत्त कर्मचाऱ्यांचे धरणे आंदोलन सेवानिवृत्त कोळसा खाण कामगार संघटनेअंतर्गत सेवानिवृत्त कर्मचारी आज सोमवार वीस जानेवारीपासून विविध मागण्यांसाठी वेकोली महाव्यवस्थापकांच्या कार्यालयासमोर धरणे आंदोलन सेवानिवृत्त कर्मचाऱ्यांचे पेन्शन आणि वैद्यकीय सुविधा अशा विविध मागण्यांवरून वाद सुरू आहे या वादांचे निराकरण करण्यासाठी कोळसा खाणींमध्ये काम करणाऱ्या बी एम एस टक सी टू एम एच एस आणि इंटक इत्यादी संघटना व्यवस्थापनासमोर राष्ट्रीय वेतन करार कोळसा खाण भविष्य निर्वाह निधी सी पी आर एम एस आणि कोळसा कामगारांच्या निवृत्ती ग्रॅज्युएटीसह इतर सामाजिक सुरक्षेच्या मागण्या करतात पण यावर फक्त चर्चा होत आहे कोणताही उपाय निघत नाही म्हणून सेवानिवृत्त धारकांना हे धरणे देण्याची वेळ आली आहे आमच्या मागण्या मार्च दोन हजार अठरापूर्वी निवृत्त झालेल्या पात्र कामगारांना एक जानेवारी दोन हजार सतरापासून थकबाकी देण्यात यावी ग्रॅज्युएटीची मर्यादा वीस लाख रुपये ठेवावी वैद्यकीय वैद्यकीय कार्ड नूतनीकरणासाठी जीवन प्रमाणपत्र सादर करण्याची प्रक्रिया सोपी करावी जर मागण्या पूर्ण न झाल्यास तीव्र आंदोलन करू वेळ पडल्यास कोळसा खाणीतून कोळसा बाहेर जाऊ देणार नाही असे सेवानिवृत्त कोळसा खाण कामगार संघटनांचे अखिल भारतीय उपाध्यक्ष शंभू विश्वकर्मा यांनी माहिती दिली आहे वरित मजदूर संघ द्वारा आज 20 जनवरी को सीज़म एम मुख्यालय चंद्रपुर में धरना प्रदर्शन में कार्यक्रम रखा गया जिसमें मजदूरों का मेडिकल भी में असुविधा हो रहा है एन सी डब्ल्यू ग्यारह का विभाग पेंशन अभी तक मजदूरों को नहीं दिया गया मजदूर को अनेक प्रकार के समस्या से लग रहा है लेकिन मजदूर को बात करने के लिए ना सियायल प्रबंधन को आवश्यकता पड़ रहा है नहीं ही आपको से न क्षेत्र की सभी जगह मांग पत्र जा रहा है और तो सभी जगह चर्चाएं हो रही है ना जाने इनको क्या है इतना जबकि हम लोग धनबाद में गए हुए थे तो वहाँ पर गए हुआ तो वहाँ के सी एम डी आ करके हम लोगों के बीच में बात कर रहा था कि आप लोग सेवानिवृत्त हो गए लेकिन आप फल लगाए थे अब हम लोग उसका फल खा रहे हैं पेड़ लगाए थे और अब हम लोग फल खा रहे हैं ऐसा नतीजा सामने दिखाई दिया था वहाँ पर लेकिन रुकोली जो डब्लू सी एल के मैनेजमेंट है उनको पता ही नहीं है कि सेवा निवृत्त कामगार संघ जो है जबकि सभी जगह ये बताया गया कि हम लोग शांतिपूर्वक हर जगह आंदोलन करेंगे अगर नहीं सुलझेंगे सुलझाएगा हमारा समस्या तो हो सकता है कि ऊपर प्रदर्शन भी हो सकता है ऐसी समस्या उनके सामने रखा हुआ है लेकिन फिर भी अभी तक उन्होंने सचेत नहीं हुए हैं लगता है कि प्रदर्शन और धारणा से उनका काम नहीं चलने वाला है आगे उप प्रदर्शन होगा उग प्रदर्शन के बाद ही इनको समझ आएगी ऐसा हमारा आभास हो रहा है